पता है भैया, लड़कियां काय को ना प्रपोज करती हैं कोई लड़का को। पुराने जमाने में एक दिन सुपड़ खाने करो तो राम को नो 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 नाक कट गई थी। तो भाई को नतीजा है भैया। भैया पहले तो मेरी गर्लफ्रेंड बने ना है, बाई चांस कहूँ बन गई तो मैं भाई पीलो दुपट्टा दिए, लाल दुपट्टा तो हवा के झोंके से उड़ जाते हैं। तुम कब आओगी अपने मायके से? तुम्हारे हिस्से का खून सब मच्छर पी रहे हैं। घर में चोरी ना होए भैया, तासे मारे कुत्ता पालो तो सालो कुत्ता ही चोरी होगा। या कबीर साहब ने कहा है कि कल करे सो आज कर, आज करे सो अब। बाद में किसी नालायक ने कहा है कि जल्दी का काम शैतान का होता है। भैया समझ में ही नहीं आ रही क्या करे। अगर खांसी का इलाज ना करवाओ तो वो टीबी बन जाती है, और समय समय पर अगर गर्लफ्रेंड ना बदलो तो वो बीवी बन जाती है। आप तो कह रहा भैया गर्लफ्रेंड बदलते रहो।